वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग हियर। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है कि खांसी के लिए एक घरेलू टोटका। वो आज की वीडियो में आप जान पाएंगे, जिसको इस्तेमाल करके आप खांसी के मसले को हल कर पाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेगी और आप हमारी वीडियो रोजाना सबसे पहले देख सकेंगे। फ्रेंड्स, टॉपिक की तरफ आते हैं कि खांसी के लिए आप 2 चम्मच सेब का सिरका, 2 चम्मच पानी और 2 चम्मच शहद, 1 चम्मच अदरक का पाउडर, इनको मिक्स कर लें। और इस मिक्सचर का 1 चम्मच जो है दिन में आपने 3 बार पीना है। इससे आपकी खांसी जो है वो ठीक हो जाएगी। और अगर अदरक के इस्तेमाल, क्योंकि दिल के अमराज के लोगों के लिए जो है वो थोड़ा मसला होता है, तो इसकी मकदार कम यूज़ करनी चाहिए। तो ऐसे लोग अगर इसको यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ इसकी बहुत थोड़ी मकदार जो है वो यूज़ करें आप। और नॉर्मल लोग जो हैं वो इसको जो मकदार है इसी के मुताबिक यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आज का टॉपिक ये टोटका आपके लिए यूज़फुल और आपके लिए मददगार साबित हो। फ्रेंड्स, आगे अवेयरनेस और गाइड के लिए फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और अगर आप खांसी को ख़त्म करने के लिए कोई टोटका रेमेडी यूज़ करती हैं तो इसका या कोई एक्सपीरियंस है आपका, तो प्लीज़ हमारे साथ ज़रूर कमेंट में शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।